अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ बुजुर्ग की। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। तो दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो क्या है, मैं आपको बताता चलूँ। आजकल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा गर्मियों का ज़ोर है और इस गर्मियों में छोटे बच्चों को, बड़े लोगों को खांसी की शिकायत बहुत ज़्यादा हो रही है, गले की तकलीफ़ हो रही है। तो दोस्तों, मैं आपको आज एक सिरप का नाम बता देता हूँ जो आप इस्तेमाल करेंगे, जिससे आपके बच्चे की खांसी, आपकी खांसी, गले का दर्द, गले का इन्फेक्शन, फेफड़ों का इन्फेक्शन इस सिरप से ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं वीडियो में कि ये एक सिरप है जिसका नाम है सैनोडेक्स। इसका वो फार्मूला जो है वो वाई लीफ का सिरप है। ये सिरप आजकल बहुत ज़्यादा जो है मार्केट में भी आपको आसानी के साथ मिल जाएगा और ये सिरप बहुत ही आसान और शॉर्टकट प्राइस में अवेलेबल है। तो आप ये सिरप इस्तेमाल करें, अपने घर में इसको लेकर रख दें ये सिरप आप इस्तेमाल करते रहें। इंशाअल्लाह ताला आपको ये जो तकलीफ़ भी होगी इससे आपको बहुत ज़्यादा अफाका होगा, रिलीफ़ फ्राम वेट और ड्राई कफ़। ये इसका मतलब है कि आप इसको बलगमी खांसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और खुश्क खांसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये एक तो मज़े की बात ये है कि ये नॉन अल्कोहलिक है और नॉन ड्रोसी भी है और शुगर भी फ्री है। ये इसमें तीन जो अहम चीज़ें हैं वो बिल्कुल आपको मुयस्सर होंगी। तो दोस्तों, आप ये सिरप अपने बच्चों को इस्तेमाल कराएं। अगर आपके बच्चे की खांसी ठीक नहीं हो रही है, आपने और सिरप इस्तेमाल किए हैं, टोटके भी इस्तेमाल किए हैं, तो आपके बच्चे को अफाका नहीं हो रहा, तो आप ज़रूर ये शरबत इस्तेमाल करके देख लें। आप 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर और 1 चम्मच शाम को ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आप बड़े हैं तो आप 2-2 चम्मच 3 मरतबा इस्तेमाल करें और इसके साथ एंटीबायोटिक वगैरह की लेने की ज़रूरत नहीं है। ये इसमें एहतियात होती है कि आप ठंडा पानी 2-3 दिन के लिए छोड़ दें और ज़्यादा घी वाली चीज़ें, तली हुई चीज़ें 2-3 दिन के लिए छोड़ दें। तो ये सिरप आप 3 दिन तक रेगुलर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला दोस्तों, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी। ये सिरप आप देख लें, इसका नाम लिख लें और ये मार्केट से आपको आसानी के साथ मिल जाएगी। अगर ये सिरप आपको ना मिले तो और किसी कंपनी की भी हो, लेकिन फार्मूला और ये इसी तरह हो, वाई लीफ का सिरप हो, ये सिरप जो है आजकल काफ़ी में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन दबा दें, ताकि आपको इसी तरह मेरी वीडियो और भी मिलती रहें और आप भी फ़ायदेमंद रहें और ताकि मुझे भी फ़ायदा मिले। वस्सलाम दोस्तों।